नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल में आपका एक बार फिर से स्वागत है। मैं हूं सुरेंद्र प्लम्बर और आप देख रहे हैं मेरा चैनल प्लम्बर वीडियो। दोस्तों हम यहां पर आए हुए हैं किचन सिंक। यहां पर डबल सिंक लगा हुआ है दोस्तों किचन में, लेकिन दोस्तों यहां पर एक मिस्त्री से मिस्टेक हो गई है। दोस्तों यहां पर जो ये सिंक लगाया है मिस्त्री ने, हमने ये दीवारों की फिटिंग करके चले गए थे। जो सिंक लगाया है दोस्तों, इसके नीचे से ये जो बेस्ट जाली हम लगाते हैं दोस्तों सिंक में, ये डबल सिंक यहाँ पे लगा हुआ है। इसने नीचे आरसी का माल भर दिया है दोस्तों, पूरा सिंक को पूरा फिक्स कर दिया है। और नीचे का जो सुराख उसने छोड़ा है वो सिर्फ इसने 2 इंच का सुराख छोड़ा है, जिसमें से ये जाली नहीं लग रही है दोस्तों नीचे से, क्योंकि इसका एक पार्ट ऊपर से और एक नीचे से कसा जाता है दोस्तों। जैकनेट इस जाली का नीचे से कसा जाता है, तो ये आ नहीं रही है दोस्तों। इसके लिए हमें ये आरसी का माल तोड़ना पड़ रहा है दोस्तों। तो ये मिस्त्री को चाहिए था कि ये जहाँ इसका सेंटर था उसके नीचे 4 इंच का पीवीसी का टुकड़ा रख के इस आरसी माल को भरना था, उसके बाद ये सिंक उसके ऊपर फिट करना था दोस्तों। लेकिन ये चिनाई की मिस्त्री ने गलती कर दी और हमें ये तोड़ना पड़ रहा है दोस्तों नीचे से। ऐसा करने से नुकसान हो सकता है, क्योंकि इस सिंक में भी छेनी लग गई तो इसमें मोच आ जाती है दोस्तों। तो हम देखते हैं कैसे ये करते हैं दोस्तों। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, ये मिस्त्री की मिस्टेक है। धन्यवाद दोस्तों, धन्यवाद।